जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, जैसा कि ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये जो है वो जाली का एक टुकड़ा है जो कि हम अपने प्लस्तर करने से पहले दीवारों पर इस्तेमाल कर रहे हैं। जहाँ पे भी हमारे डोर लेंटर या स्लैब जो है वो दीवार का कनेक्शन जहाँ पे भी हमारा हो रहा है वहाँ पे हम इसको इस्तेमाल करें। जैसा कि वीडियो में आप देख सकते हैं ये हम प्रॉपर तरीके से इसको पहले कील लगा कर इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके बाद इसके ऊपर सीमेंट का नीरू बना के इसके ऊपर लगाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम इसको प्लस्तर करेंगे। इसको लगाने का फ़ायदा यही है कि इन फ्यूचर एक तो हमारे प्लस्तर की जो है वो लाइफ बढ़ जाती है, दूसरे नंबर पे हमारे प्लस्तर के अंदर क्रैक्स नहीं आते। जहाँ जहाँ पे भी हमारे डोर लेंटर और ईंट का कनेक्शन आ जाएगा, जैसा कि वीडियो में आप देख सकते हैं, और हमारे स्लैब और जो हमारी लेंटर स्लैब है और ऊपर फिर उसके ऊपर चुनाई शुरू हुई है वहाँ पे हम इस जाली का इस्तेमाल करेंगे। दूसरे नंबर पे इधर हम आपको दिखाएंगे यहाँ पे जो हमारे ज़्यादा मिकदार में पाइप्स जो आए हैं वहाँ पे भी हम इस जाली को इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारा जो सीमेंट है वो इन फ्यूचर इसके अंदर क्रैक्स ना आए। तो व्यूअर, इसी तरह की बेहतरीन और खूबसूरत कंस्ट्रक्शन के हवाले से वीडियोज़ के लिए हमारे पेज को फॉलो लाजमी कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।